चलो फॉरवर्ड फॉरवर्ड। भैया कुछ नहीं करेगा। नहीं आप फॉरवर्ड फास्ट ले। ये खाली नहीं बता and stop and चलो all of you get down। सामने देखो मैम, कहाँ नीचे देख रहे हो? चलो get back and back pedal team, back pedal all of you, back pedal। हाँ बैक पेडल लो, बैक पेडल पहिले ना दाखवतो म्हणून and stop आपण कोण आलो नाही पण ते मस्त होतं, चांगलं होतं। नाही मी यही है फर्स्ट वाला से। क्या सर? फर्स्ट वाला यही है, रैपिड वाला ये है बस। ये बड़ा है, आगे छोटे है इतना। चलो बैक पेडल लीजिए, बैक पेडल। आपण तिथं केलं ना, त्यामुळे आपल्याला स्टॉप ऑल ऑफ स्टॉप। हाँ सुनो, अभी है सब लोग, अभी हम लोग डाउन स्ट्रीम आए, अभी ऑपोजिट करंट सर्फिंग के लिए जा रहे हैं। इसमें क्या होता है, बोट फास्टली वर्लपुल होता है, इसके लिए गेट डाउन है ना, फास्टली होना है। और कोई भी बाई मिस्टेक गिर गए, मैं बोला था सिम करने ट्राई मत करो, जस्ट बैक फ्लोट होना है, ठीक है? पण जाने दो ना, नहीं ना।